नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के 86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार से एक और अपडेट, बिहार एसएससी बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से एक नया अपडेट आया है दोस्तों। ये अपडेट है दोस्तों स्टेनोग्राफर की वैकेंसीज को लेकर, जिसकी कि अब काउंसलिंग डेट निर्धारित की गई है। जी हाँ, काउंसलिंग डेट शेड्यूल कर दिया गया है। कब से आपका यहाँ पे काउंसलिंग होगा उसके बारे में सारी जानकारी देंगे। आप सभी को बता दें कि कुछ दिन पहले ही मैंने इसका एक अपडेट दिया था, जहाँ पे 183 छात्रों का चयन होना है, जिसके लिए ये काउंसलिंग हो रही है दोस्तों। तो ये आपका कब काउंसलिंग हुआ ये भी जरूर चेक कर लीजिएगा, एक दूसरे को वीडियो शेयर जरूर कर दीजिएगा। दूसरा नोटिफिकेशन दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग द री इनवाइटिंग द टेंडर। तो इनवाइट टेंडर के लिए री इनवाइट किया जा रहा है आपको। यहाँ पे बता दें कि ये उन सभी कंपनीज को किया जा रहा है जो कि इसके लिए एग्जामिनेशन ले सके। जी हाँ, टंकन का परीक्षा ले सके, या तो फिर यहाँ पे जो भी इनकी प्रक्रियाएं हैं उनके लिए टेंडर जारी किया गया है दोस्तों। चलिए जानते हैं इन दोनों ही नोटिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो प्लीज अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। और हाँ, लेकर चलते हैं दोस्तों सबसे पहले तो इस नोटिस में देखिए कहा गया है 23 मार्च का ये अपडेट है। अभी थोड़ी देर पहले इसको अपडेट किया गया है कि आयोग कार्यालय के द्वारा जो आयोजित की गई थी प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा, यदि इसको 2014 में ही निकाली गई थी ये वैकेंसी। यहाँ पे बताया जा रहा है अभ्यर्थियों को जिनके द्वारा कंप्यूटर टंकन यानी कि जो कंप्यूटर पे टाइपिंग का टेस्ट होना है आपका, जिनके संबंध में पदों का विकल्प दिया गया है, इनके लिए कंप्यूटर टंकन की परीक्षा आयोजित करने हेतु निविदा प्रकाशित की गई है। जी हाँ दोस्तों, ये निविदा प्रकाशित की गई है ताकि आप आके अपना एग्जाम दे सके। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है टेंडर्स की, यानी कि वैसी कंपनी जो कि इसका एग्जाम ले सके, आपके कंप्यूटर का एग्जाम ले सके। यहाँ पे तो निविदा प्राप्ति हेतु निर्धारित तिथि 23 मार्च को 1 बजे तक 2 निविदाएं प्राप्त हुई हैं, जिसमें कि एक निविदा का आयोग निर्धारित यहाँ पे शर्तों पर पूरा नहीं करने के कारण यहाँ पे क्रय समिति जो है यहाँ पे आयोग घोषित किया गया है। क्रय समिति के द्वारा शेष का एकमात्र निविदा का योग पाया गया है, परंतु यहाँ वित्तीय नियमों के अनुसार एकल निविदा का विचार नहीं किया जा सकता है। तो ये इनके पर्सनल टॉक है यहाँ पे, जो कि बिहार एसएससी के हैं और इन कंपनियों के हैं। अतः यहाँ पे क्रय समिति जो है ये अनुशंसा के आलोक में उक्त निविदा के रद्द करने हेतु कंप्यूटर टंकन की परीक्षा में से संबंधित निविदा पुनः आमंत्रित करती है। तो अभी इनके बीच में सामंजस्य नहीं बन पाया है कि वो कौन सी कंपनी जो कि इसका टंकन जांच लेगी यहाँ पे छात्रों का। तो जिसके लिए यहाँ पे फिर से बिहार एसएससी ने क्या किया है कि कंप्यूटर टंकन परीक्षा से संबंधित निविदा को पुनः आमंत्रित किए जाने के लिए यहाँ पे दोस्तों पूर्ण विवरण आयोग की वेबसाइट पे दिया है। इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। और ये इच्छुक प्रतिष्ठान जो भी है, यानी कि जो भी ऐसी कंपनीज है जो कि यहाँ पे 31 मार्च 2021 तक 3 बजे तक यहाँ पे अपना निबंधित डाक के माध्यम से मुहर बंद लिफाफा निविदा भेज सकता है। ठीक है, तो जो भी कंपनी है यहाँ पे चाहती है कि वो इनका टंकन जांच कराए और उसके लिए टेंडर यहाँ पे भर सकती है। यहाँ पे बोला गया है दोस्तों, आयोग के द्वारा पूछताछ काउंटर पर भी ये सील लिफाफा आप जाके सबमिट कर सकते हैं। निर्धारित तिथि और समय तक प्राप्त निविदा उसी दिन 31 मार्च के शाम को 4:30 बजे जी हाँ हस्ताक्षरित करने कार्यालय और प्रकोष्ठ में खोला जाएगा, जिसमें कि सभी निविदा कर्ता उपस्थित रहेंगे। जितने भी लोग यहाँ पे टेंडर से जुड़े हुए हैं वो सभी जाके वहां पे पहुंचेंगे 31 मार्च को शाम को 4:30 बजे। तो ये उनके लिए अपडेट है। लेकिन अभी भी आपकी जो परीक्षाएं हैं, जी हाँ दोस्तों, बिहार एसएससी को लेकर जो 12th लेवल का एग्जाम है, जहाँ पे आपका टंकन जांच होना है, कंप्यूटर टंकन जांच होना है, उसमें विलंबता हो सकती है। तो इंतजार कीजिए। यहाँ पे सरकार जो है आपसे इंतजार करवाने को बोल रही है, इनडायरेक्टली ये सारे नोटिस दे रही है टेंडर जितनी भी कंपनीज हैं उन सभी को। तो थोड़ा सा इंतजार आपका बनता है यहाँ पे। दोस्तों बात होगी यहाँ पे दूसरे नोटिफिकेशन की, जो कि खुशखबरी है उन छात्रों के लिए जिन्होंने स्टेनोग्राफर का एग्जाम दिया है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि 183 अभ्यर्थियों का यहाँ पे चयन होना है, जिनके लिए काउंसलिंग डेट शेड्यूल किया गया है। तो यहाँ पे विज्ञापन संख्या देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आशुलिपि की व्यवहारिक जांच की परीक्षा में योग्य पाए गए अभ्यर्थी 183 अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि उनकी काउंसलिंग दिनांक 6 अप्रैल 2021 को आयोग कार्यालय में निर्धारित की गई है। तो 6 अप्रैल यहाँ पे आपका दे दिया गया है डेट। व्यवहारिक जांच परीक्षा में योग्य पाए गए हैं आप लोग यहाँ पे, तो काउंसलिंग का है कुछ इस तरह से शेड्यूल। 6 अप्रैल को सुबह 10 बजे से लेकर यहाँ पे 92 छात्र का रोल नंबर दिया गया है, वो पहुंचेंगे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 6 अप्रैल को ही दूसरी पाली में यहाँ पे 2 बजे से फिर आपकी काउंसलिंग होगी, जिसमें कि टोटल 91 लोगों का यहाँ पे शेड्यूल किया गया है दोस्तों। तो यहाँ से आप चेक कर लेंगे। काउंसलिंग हेतु उपस्थित होने वाले अभ्यर्थी निर्देश दें, यहाँ पे उनके द्वारा
जो भी वांछित विवरण यहाँ भरकर निम्नलिखित अभिलेखों का प्रमाण पत्र के मूल प्रति 3 सेट लेकर जाने होंगे। अब देखिए क्या क्या चीजें आपको लेकर जानी होंगी इन सभी काउंसलिंग में। प्रमाण पत्र की अगर बात कर ले दोस्तों यहाँ पे, तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा लिखित परीक्षा हेतु निर्गत जो आपके पास एडमिट कार्ड है वो लेके जाना है। मैट्रिक का जो भी आपका अंक प्रमाण पत्र है यानी कि जो सर्टिफिकेट है वो भी लेके जाइएगा, मार्कशीट भी लेके जाइएगा। अच्छा, इंटरमीडिएट पूर्णता का जो भी अंक पत्र और प्रमाण पत्र दोनों ही लेकर जाना होगा। यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो सकता है आपका। अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए समकक्ष पदाधिकारी द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र, जी हाँ, आपको जाति प्रमाण पत्र बनाना होगा। जो छात्र अनुसूचित जाति जनजाति से हैं उनके लिए, या जो ओबीसी से हैं या ईबीसी से हैं उनके लिए भी इनका रहे जो क्रीमी लेयर रहे वही बनवाएंगे। यहाँ पे ध्यान रखेंगे यहाँ पे प्रमाण पत्र अपना। स्वतंत्रता सेनानी से जुड़े हुए हैं आप लोग, नाती पोते हैं उनके, तो आप लोग उनका भी एक सर्टिफिकेट बनता है फ्रीडम फाइटर का, तो वो आप जरूर बनवा लीजिएगा कि आप उनके नाते पोते हैं या रिलेटेड हैं। सरकारी सेवा में 3 वर्ष का निरंतर सेवा संबंधी प्रमाण पत्र, जी हाँ, अगर आपके पास है तो इसको लेके जाइएगा, आपको यहाँ पे वरीयता दी जाएगी। भूतपूर्व सैनिक है यानी कि एक सर्विसमैन है तो उसका प्रमाण पत्र आपको लेके जाना होगा। सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत दिव्यांग प्रमाण पत्र, यानी कि दिव्यांग कोटे से हैं आप तो आपके पास पीएच कोटे का भी सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो कि सक्षम पदाधिकारी के द्वारा ये निर्गत होना चाहिए। सक्षम पदाधिकारी निर्गत स्थायी आवासीय प्रमाण पत्र भी आपको लेके जाना होगा कि आप बिहार के निवासी हैं या नहीं हैं, ठीक है। तो फोटो युक्त पहचान पत्र, आपको आधार कार्ड, वोटर कार्ड और पैन कार्ड भी लेकर जाना होगा। ये सारे डॉक्यूमेंट्स है दोस्तों जिनका कि 3 सेट आप अपने पास रख लेंगे। और फोटोग्राफ अपना जरूर रख लीजिएगा, हाल ही का खिंचवाया हुआ कम से कम 10-12 फोटो रख लीजिएगा अपने पास, ठीक है, याद रखिएगा रंगीन होना चाहिए। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है यहाँ पे कि प्रपत्र 1 आयोग की वेबसाइट पे डाउनलोड कर लेंगे। कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखिएगा, मास्क लगा के जाइएगा, सैनिटाइजर लेके जाइएगा, अपना बोतल का पानी भी लेकर जाइएगा, ठीक है। चलिए, तो ये सारे डिटेल है दोस्तों यहाँ पे दिया गया, और ये वो आपका यहाँ पे दिया गया है। इस फॉर्म को भरना है, ठीक है। आपका रोल नंबर, अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, कौन से जिला से हैं आप, जन्म तिथि, यहाँ पे आपका उम्र कितना हो रहा है ये बताना है आपको, आरक्षण क्या है, यहाँ पे किस कोटि से आते हैं ये बताना है आपको, प्रमाण पत्र की संख्याएं क्या है, कितनी क्या क्या चीजें आपको यहाँ पे बताना होगा, निर्गत करने वाले पदाधिकारी का नाम बताना होगा, यानी कि जिन्होंने अटेस्टेड किया है आपके प्रमाण पत्रों को, आपके ये सारा डिटेल उनका सिग्नेचर यहाँ पे होना चाहिए। और अगर आप बीसी या एमबीसी के तहत आते हैं, तो क्रीमी लेयर के तहत आते हैं, तो उसके लिए भी एक मोहर का जरूरत पड़ेगा आपको यहाँ पे, जिनका सिग्नेचर यहाँ पे सुरक्षित किया जाएगा, देखा जाएगा, वही फिर आपके लिए मान्य होगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के सत्र जो भी उत्तीर्ण वर्ष हैं, संस्था कहाँ से पास किए हैं, पूर्णांक कितना है, प्राप्तांक कितना है और प्रतिशत कितना आया है, ये दोनों बताना है यहाँ पे। फिर अपना सिग्नेचर यहाँ पे कर लीजिएगा, डेट यहाँ पे डाल के यहाँ पे हिंदी और अंग्रेजी में भी सत्यापित करने के लिए ये कार्यालय के लिए छोड़ दीजिएगा भाई, यहाँ पे आयोग के कार्यालय के लिए छोड़ा जाएगा। तो ये एक फॉर्म है, इस फॉर्म को भरना पड़ेगा आपको। यहाँ पे ये सारा डिटेल मैंने आपको कंप्लीटली बता दिया। ऑल द बेस्ट है उन सभी स्टेनोग्राफर के अभ्यर्थियों को जो कि यहाँ पे इनके काउंसलिंग की डेट 6 अप्रैल को है। धन्यवाद। यहाँ पे आपकी नौकरी सुनिश्चित करता हूँ और सुनिश्चित हो जाए, और आशा करता हूँ कि आपकी नौकरी लग जाए। धन्यवाद। और कोई भी आपका डाउट रहा होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछ लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।